कई सारे प्रोटेक्शन मिलते हैं 2 साल तक। जैसे दोनों का 2 साल वाला प्लान बताया मैंने। ज्यादा डिटेल के लिए एप्पल और सैमसंग दोनों की वेबसाइट में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, आप अपने अपने प्लान या जो भी चेक करना है रिपेयर कॉस्ट चेक कर सकते हैं। और सेकंड प्रो टिप ये है कि कोई भी सैमसंग का फोन हो, सैमसंग मेंटेनेंस मोड बोलते हैं इसको, सेटिंग में मैं आपको दिखा दे रहा हूं, यहाँ ऑप्शन मिल जाता है। इसको अगर आप अप्लाई कर देंगे सर्विस सेंटर पे बेसिकली देने से पहले आप इसको इनेबल करके दीजिए, वो आपका डाटा नहीं देख सकते, एक्सेस नहीं कर सकते, लिमिटेड हो जाता है फोन उनके लिए देखना। तो ये डिफरेंसेस है भाई रिपेयरिंग कॉस्ट में इन दोनों प्रीमियम ब्रांड में, जहां पर सैमसंग की प्राइसिंग अभी भी काफी लो है।